ਹਾਂਜੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਆਪਣੇ ਇਸ YouTube ਚੈਨਲ ਦੇ ਉੱਪਰ ਜਿਹਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਮੈਥਸ ਬਾਈ ਮੁਸਕਾਨ ਕਸ਼ਯਪ। ਤੇ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ 2 ਦਿਨ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਦੱਸ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਕਿ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਠੀਕ ਹੈ ਸਾਇੰਸ ਦੇ ਕੁਝ ਮੋਸਟ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਟੌਪਿਕਸ ਲੈ ਕੇ ਠੀਕ ਹੈ ਇਸ ਚੈਨਲ ਦੇ ਉੱਪਰ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਊਂਗੀ, ਤਾਂ ਉਸੇ ਠੀਕ ਹੈ ਉਸੇ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਆਪਾਂ ਅੱਜ ਸਾਇੰਸ ਦੀ ਪਹਿਲੀ ਕਲਾਸ ਲੈ ਕੇ ਆ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਵਰ ਕਰਵਾਉਣ ਜਾ ਰਹੀ ਹਾਂ ਸਾਇੰਟਿਫਿਕ ਇੰਸਟਰੂਮੈਂਟਸ। ਤਾਂ ਇਹ ਇੰਸਟਰੂਮੈਂਟ ਦੇਖੋ ਐਗਜ਼ਾਮ ਵਿੱਚ ਪੁੱਛੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਤੇ ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਆਪਣਾ ਨੇੜੇ ਸੀਨੀਅਰ ਅਸਿਸਟੈਂਟ ਦਾ ਐਗਜ਼ਾਮ ਹੈ, ਬਟ ਬਾਕੀ ਹੋਰ ਵੀ ਕੋਈ ਵੀ ਐਗਜ਼ਾਮ ਹੋਵੇ ਨਾ, ਹਰ ਪੰਜਾਬ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਐਗਜ਼ਾਮ ਵਿੱਚ ਸਾਇੰਸ ਦਾ ਠੀਕ ਹੈ ਹੁਣ ਟ੍ਰੈਂਡ ਹੀ ਬਣ ਚੁੱਕਿਆ ਕਿ ਸਾਇੰਸ ਦੇ ਕੁਝ ਨਾ ਕੁਝ ਕੁਐਸਚਨ ਪੁੱਛੇ ਹੀ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਤੇ ਸਾਇੰਟਿਫਿਕ ਇੰਸਟਰੂਮੈਂਟਸ ਦਾ ਕੁਐਸਚਨ ਵੀ ਐਗਜ਼ਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜ਼ਰੂਰ ਤੋਂ ਜ਼ਰੂਰ ਬਣਦਾ ਹੈ। ਤੇ ਅੱਜ ਦੀ ਕਲਾਸ ਮੋਸਟ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੋਣ ਵਾਲੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਫਿਰ ਜਲਦੀ ਤੋਂ ਜਲਦੀ ਸਾਰੇ ਜਣੇ ਸੈਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੁੜ ਜਾਓ, ਸੈਸ਼ਨ ਨੂੰ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰ ਦਿਓ, ਸੈਸ਼ਨ ਨੂੰ ਲਾਈਕ ਕਰ ਦਿਓ, ਤੇ ਹਲੇ ਤੱਕ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਵੀ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਉਹ ਫਟਾਫਟ ਇਸ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਵੀ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰ ਲਓ। ਹਾਂਜੀ ਸਭ ਨੂੰ ਗੁੱਡ ਈਵਨਿੰਗ, ਸਭ ਨੂੰ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਰੂਪ ਕੌਰ, ਹੈਪੀ, ਜਸ਼ਨਪ੍ਰੀਤ, ਸ਼ਿਵਾਨੀ, ਬਲਜਿੰਦਰ, ਸਭ ਨੂੰ ਗੁੱਡ ਈਵਨਿੰਗ ਜੀ, ਕੀ ਹਾਲ ਚਾਲ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ, ਠੀਕ ਠਾਕ ਹੋ? ਤਾਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਵੈਲਕਮ ਹੈ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਠੀਕ ਹੈ ਜਿਹਨੇ ਬੱਚੇ ਜੁੜ ਚੁੱਕੇ ਸਾਰੇ ਦੇ ਸਾਰੇ ਜਣੇ ਇੱਕ ਵਾਰ ਕਲਾਸ ਨੂੰ ਲਾਈਕ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰ ਦਿਓ, ਕਲਾਸ ਨੂੰ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰ ਦਿਓ, ਮਤਲਬ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਵਟਸਐਪ ਗਰੁੱਪ ਬਣੇ ਹੋਏ ਆ, ਟੈਲੀਗ੍ਰਾਮ ਗਰੁੱਪ ਬਣੇ ਹੋਏ ਆ, ਫਿਰ ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਸਟੇਟਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਪਡੇਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਨਾ, ਤੇ ਹਰ ਜਗ੍ਹਾ ਕਲਾਸ ਦੇ ਲਿੰਕ ਨੂੰ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰ ਦਿਓ, ਤਾਂ ਕਿ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਬੱਚੇ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਜੁੜ ਸਕਣ ਤੇ ਆਪਣੀ ਇਸ ਕਲਾਸ ਦਾ ਪੂਰਾ ਪੂਰਾ ਆਨੰਦ ਮਾਣ ਸਕਣ। ਤੇ ਜਿੰਨੇ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਨਵੇਂ ਜੁੜਦੇ ਨੇ ਉਹ ਸਾਰੇ ਜਣਾ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰ ਲਿਆ ਕਰੋ, ਤੇ ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ ਘੰਟੀਆਂ ਟੱਲੀਆਂ ਜ਼ਰੂਰ ਵਜਾ ਦਿਆ ਕਰੋ, ਤਾਂ ਕਿ ਠੀਕ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹਰ ਇੱਕ ਕਲਾਸ ਦੀ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਟਾਈਮ ਸਿਰ ਮਿਲਦੀ ਰਹੇ। ਸੋਰੀ ਆ, ਚਲੋ ਫਿਰ ਠੀਕ ਹੈ, ਇਹ ਆਪਣਾ ਟੈਲੀਗ੍ਰਾਮ ਚੈਨਲ ਹੈ, ਇਸੇ ਉੱਪਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਸੇ ਕਲਾਸ ਦੀ PDF ਤੇ ਐਕਸਟਰਾ ਸਟੱਡੀ ਮਟੀਰੀਅਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਮਿਲ ਜਾਣਾ, ਠੀਕ ਹੈ? ਤਾਂ ਲਓ ਜੀ, ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਕੀ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜੀ, ਸਾਇੰਟਿਫਿਕ ਇੰਸਟਰੂਮੈਂਟਸ ਆਪਾਂ ਸਟਾਰਟ ਕੀ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਸਾਇੰਟਿਫਿਕ ਇੰਸਟਰੂਮੈਂਟ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਕੀ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਸਭ ਨੇ ਕਾਪੀ ਪੈਨ ਖੋਲ ਲੈਣਾ ਹੈ, ਤੇ ਕਾਪੀ ਪੈਨ ਖੋਲ ਕੇ ਠੀਕ ਹੈ ਸਭ ਕੁਝ ਨੋਟ ਕਰਦੇ ਜਾਣਾ, ਮਤਲਬ ਜੋ ਵੀ ਮੈਂ ਕਰਵਾਉਂਗੀ ਉਹ ਸਭ ਕੁਝ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਨੋਟ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਤੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਜੋ ਵੀ ਐਕਸਟਰਾ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਦੇਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੂੰਗੀ ਉਸ ਨੂੰ ਵੀ ਠੀਕ ਹੈ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਿਓ ਨੋਟ ਕਰ ਲਿਓ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੰਮ ਹੀ ਆਏਗੀ, ਠੀਕ ਹੈ? ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਮਝਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਨਾਲ ਪਿਕਚਰਸ ਵੀ ਲੈ ਕੇ ਆਈ ਹੈ, ਤਾਂ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਵੀ ਚੀਜ਼ ਠੀਕ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਉੱਪਰੋਂ ਨਾ ਲੰਘ ਜੇ। ਤਾਂ ਫਿਰ ਦੱਸੋ, ਆਰ ਯੂ ਆਲ ਰੈਡੀ ਫੋਰ ਦ ਸੈਸ਼ਨ? ਸਾਰੇ ਜਣੇ ਰੈਡੀ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਹੋ ਸੈਸ਼ਨ ਵਾਸਤੇ, ਤਾਂ ਫਟਾਫਟ ਦੱਸ ਦਿਓ, ਫਿਰ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਕਲਾਸ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕਰੂੰਗੀ, ਠੀਕ ਹੈ? ਫਿਰ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਕਲਾਸ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕਰੂੰਗੀ, ਚਲੋ ਫਿਰ ਸਾਰੇ ਰੈਡੀ ਹੋ, ਚਲੋ ਫਿਰ ਕਰਦੇ ਸਟਾਰਟ। ਹੁਣ ਦੇਖੋ, ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸਾਇੰਟਿਫਿਕ ਇੰਸਟਰੂਮੈਂਟਸ, ਮਤਲਬ ਸਾਇੰਸ ਦੇ ਨਾਲ ਜੋ ਵੀ ਰਿਲੇਟਡ ਟਰਮਸ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਰਿਲੇਟਡ ਇੰਸਟਰੂਮੈਂਟਸ ਹੈ ਨਾ, ਇੰਸਟਰੂਮੈਂਟਸ ਕਿਸੇ ਵੀ ਤਰੀਕੇ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਮੈਜ਼ਰਮੈਂਟ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਤਾਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇੰਸਟਰੂਮੈਂਟ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਕੀ ਆ ਚੁੱਕਿਆ? ਐਲਟੀਮੀਟਰ। ਕੀ ਆ ਚੁੱਕਿਆ? ਐਲਟੀਮੀਟਰ। ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਕਹੋਗੇ ਇਹਦੇ ਨਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਲਿਖ ਰੱਖਿਆ ਐਲਟੀ, ਠੀਕ ਹੈ? ਐਲਟੀ ਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਹੁੰਦਾ? ਹਾਈਟ। ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਜੀ? ਹਾਈਟ। ਜਾਂ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਦੇ ਸੁਣਿਆ ਹੋਣਾ ਐਲਟੀਟਿਊਡ। ਕੀ ਸੁਣਿਆ ਹੋਣਾ? ਐਲਟੀਟਿਊਡ। ਐਲਟੀਟਿਊਡ ਦਾ ਅਸਲ ਮੀਨਿੰਗ ਕੀ ਹੁੰਦਾ? ਹਾਈਟ। ਤਾਂ ਮਤਲਬ ਇਹ ਐਲਟੀਮੀਟਰ ਦਾ ਕੰਮ ਕੀ ਹੁੰਦਾ? ਤੇ ਏਅਰਕ੍ਰਾਫਟਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਯੂਜ਼ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਕਿ ਐਲਟੀਟਿਊਡਸ ਨੂੰ ਮੈਜ਼ਰ ਕਰ ਸਕਣ, ਮਤਲਬ ਉਚਾਈਆਂ ਨਾਪ ਸਕਣ, ਕਿ ਜੋ ਆਪਣੇ ਮੰਨ ਲਓ ਐਰੋਪਲੇਨ ਹੈ ਨਾ, ਐਰੋਪਲੇਨ ਕਿੰਨੀ ਠੀਕ ਹੈ ਉਚਾਈ ਤੇ ਉੱਡ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਉਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਮੈਜ਼ਰ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਕੀ ਯੂਜ਼ ਹੁੰਦਾ ਜੀ? ਐਲਟੀਮੀਟਰ ਯੂਜ਼ ਹੁੰਦਾ। ਕੀ ਯੂਜ਼ ਹੁੰਦਾ ਜੀ? ਐਲਟੀਮੀਟਰ ਯੂਜ਼ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਤੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੋਈ ਖਾਸ ਗੱਲ ਹੈ ਨਹੀਂ, ਤੇ ਇਸ ਕਰਕੇ ਇਸ ਤੋਂ ਐਜ਼ ਇਟ ਇਜ਼ ਨੋਟ ਕਰ ਲਿਓ, ਓਕੇ? ਤੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਟਾਈਮ ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਦੇ ਉੱਪਰ ਨਹੀਂ ਲਗਾਉਣਾ, ਆਪਾਂ ਤੁਸੀਂ ਜੇ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਸਕਰੀਨਸ਼ੋਟ ਲੈ ਕੇ ਰੱਖ ਲਿਓ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਫਿਰ ਕਲਾਸ ਦੀ PDF ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲ ਜਾਏਗੀ, ਠੀਕ ਹੈ? ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਮੀਟਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਤੇ ਐਲਟੀਟਿਊਡ ਨੂੰ ਮੈਜ਼ਰ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਹਾਈਟ ਨੂੰ, ਉਚਾਈ ਨੂੰ ਨਾਪਦਾ ਹੈ। ਚਲੋ ਅਗਲਾ ਕੀ ਹੈ?
अगला आ गया जी एमीटर, द मोस्ट इंपॉर्टेंट टर्म, ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट इंस्ट्रूमेंट किस दी टर्म दे विच, साइंस दी टर्म दे विच, ते एमीटर की करता है, मेजर स्ट्रेंथ ऑफ इलेक्ट्रिक करंट इन एम्पियर्स, मतलब कोई भी, ठीक है, मान लो तार है ना, इस तार दे विच किन्ना करंट वगी जाता है, किन्ना इलेक्ट्रिक करंट पास हो रहा है, उसकी मेजरमेंट करना, उसनू मापना केड़ी यूनिट्स दे विच, एम्पियर दे विच, ते एमीटर कुछ इस तरह का हुंदा है, एमीटर की शक्ल इस तरह की हुंदी है। हुण एम ए का मतलब इत्थे की है, एम ए का मतलब इत्थे हुंदा है जी मिली एम्पियर, ठीक है, किहदे विच, मिली एम्पियर, ठीक है। ते इस तो बाद हुण ये देखो इत्थे एक डायग्राम बनी हुई है, पेन चेंज करदे आं आपां, डायग्राम की कहती है, सब तो पहला तो अपन करंट के बारे पता होना चाहिए, ठीक है। करंट का मतलब की होंगे, करंट का मतलब होंगे फ्लो ऑफ चार्जेस, की होंगे है फ्लो ऑफ चार्जेस, मैं इतने अगले पेज के उपर करंट की डेफिनेशन लिख देनी है, सारे ने डेफिनेशन वगैरह सारा कुछ नोट करना है। करंट, इलेक्ट्रिक करंट की होंगे जी, फ्लो ऑफ चार्ज, की फ्लो ऑफ चार्ज पर यूनिट टाइम, मतलब एक यूनिट टाइम दे विच किन्ना चार्ज फ्लो हो ही जाता है, उसनू मैं करंट कहनी है। ते इहदे सिंबल्स भी याद रखने हैं, करंट दा सिंबल हुंदा जी आई, चार्ज दा सिंबल हुंदा जी क्यू, छोटा क्यू, बराबर पर यूनिट टाइम मतलब बटा टी, तो आई दी वैल्यू मतलब करंट दा फॉर्मूला हो गया क्यू बाय टी, की हुंदा जी क्यू बाय टी। ते अगली गल एक याद रखने की कोशिश करनी है कि जिवें मैं तुहानू कहा फ्लो ऑफ चार्ज, हुण चार्ज दो तरह के हुंदे बच्चे, ठीक है, अपने कोल चार्ज दो तरह के हुंदे ने, केड़े केड़े, एक हुंदा जी पॉजिटिव चार्ज, एक हुंदा जी नैगेटिव चार्ज, ठीक है। कहिंदे एक हुंदा पॉजिटिव चार्ज, एक हुंदा नैगेटिव चार्ज, ठीक है। हुण नैगेटिव चार्ज दे विच आपां कह दिंदे जी इलैक्ट्रॉन्स, ते पॉजिटिव चार्ज दे विच की कह दिंदे जी प्रोटोन्स, मूवमेंट प्रॉपर चार्ज दी हुंदी है, ठीक है। हुण अगर तुहाडे तों इह पुछ लिता जावे कि करंट दी डायरेक्शन किवें होएगी, ठीक है, तो हमेशा गल याद रखनी है कि नैगेटिव चार्ज जिधर नू फ्लो कर रहा है, मतलब जिधर दी इलेक्ट्रॉन दी डायरेक्शन है, हमेशा करंट दी डायरेक्शन उस दे उल्ट होवेगी, यानी कि किदे वाल होएगी, पॉजिटिव चार्ज वाल होएगी। सब तो पहला मैनू एक गल दसो क्लियर हुई या फिर नहीं, ठीक है। मैम क्लास नहीं हाइड कर दे वाले, नहीं बच्चे मैं हाइड करके की लेना, ठीक है, मैं थोड़े तो क्लास अलग होके मैम मैनू की मिल जूगा, मैनू दस्यो, नहीं होगी क्लास, बिल्कुल जी बिल्कुल नहीं होगी। इतों तक दसो मैं जो समझा रही इन्नी गल समझ आ गई, यस कर दो, फिर मैं अगे वधूंगी। करंट का मतलब की हुंदा, फॉर्मूला दस दिता, ते सवाल ये पूछा जाता कि करंट की डायरेक्शन किधर नूं हुंदी है, हमेशा ऑपोजिट टू द डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रॉन एंड, ठीक है, हमेशा ऑपोजिट टू द डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रॉन, ते टूवर्ड्स द डायरेक्शन ऑफ प्रोटोन। तो इस करके इस गल नूं चंगी तरह ध्यान रखना है। चलो जी, तो पिछली डायग्राम च तुहानूं यही शो किया गया सी, देखो इलेक्ट्रॉन फ्लो हो रहा है, ठीक है, ते करंट किधर नूं, ऑपोजिट डायरेक्शन विच। चलो फिर नैक्सट कर दें, कहिंदे मैम करंट नैगेटिव या पॉजिटिव चार्ज, शिवानी जी मैं क्या, जिधर नू पॉजिटिव चार्ज जा रहा है उधर ली डायरेक्शन हुंदी है करंट दी, ते करंट दा मतलब है फ्लो ऑफ चार्जेस, उधर विच पॉजिटिव भी आएगा नेगेटिव भी आएगा, बोथ चार्जेस, ठीक है। स्पेशली एक नहीं दसना, मैं सिर्फ तुहानू डायरेक्शन दसी आ। लो जी आ चीज तुहानू दस दित्ती, इस चीज नू नोट कर लियो, फिर नेक्स्ट करते हैं। अगला है अपना एनीमोमीटर, की है एनीमो मीटर, ये की करता है, मेजर्स द फोर्स इन वेलोसिटी ऑफ द विंड, मतलब जेड़ी हवा वग रही है, ठीक है, जेड़ी हवा वगी जाती है उस हवा दी स्पीड की होवेगी, ठीक है, या फिर वो हवा किन्नी फोर्स लगा रही है उस दी मेजरमेंट कौन करता है, एनीमोमीटर, अपना कौन करता है, एनीमोमीटर। हुण गल, ठीक है, ये तो सिंपल जी गल है, एनीमोमीटर का काम की है
हवा दी स्पीड नू मेजर करना, इतने स्पीड लिख लो, ठीक है, की लिख लो, स्पीड ऑफ विंड नू मेजर करन दा काम है की दा एनीमोमीटर दा। हुण तुसी कहोगे मैडम जी इत्थे तां वेलोसिटी लिखी है ना, कहोगे इत्थे तां वेलोसिटी लिखी है, ते स्पीड ते वेलोसिटी दे विच की फर्क हुंदा है, स्पीड ते वेलोसिटी विच की फर्क हुंदा है, कौन दसेगा मैनू, फटाफट दसो। तां वेखो बच्चे हुण अपने कोल की हुंदी है जी, ठीक है, स्पीड हुंदी है, एक वेलोसिटी हुंदी है, ठीक है। स्पीड दा फॉर्मूला की हुंदा है, डिस्टेंस बटे टाइम, ठीक है। अगर मैं स्पीड नू डिफाइन करना चाहवां तां स्पीड दा मतलब हुंदा है टोटल डिस्टेंस कवर्ड पर यूनिट टाइम, लिख देनी है फॉर, ठीक है, की हुंदा डेफिनेशन टोटल डिस्टेंस, ठीक है, कवर्ड पर यूनिट टाइम, ठीक है, ए हुंदी है जी स्पीड, ए हुंदी है जी स्पीड हुंदी है, ठीक है। ते अगर मैं वेलोसिटी दी गल करा, ठीक है, अगर मैं वेलोसिटी दी गल कर लवा तो वेलोसिटी की हुंदी है जी, ए हुंदी है डिस्प्लेसमेंट, ए की हुंदी है डिस्प्लेसमेंट बटा टाइम। हुन डिस्टेंस ते डिस्प्लेसमेंट दे विच फर्क की आ, ठीक है, डिस्टेंस अपने कोल जिन्ना टोटल पाथ कवर करदे हो हुंदा है, ते डिस्प्लेसमेंट की हुंदा है कि आपा, ठीक है, शॉर्टेस्ट पाथ केड़ा कवर कर रहे हैं ते विद द डायरेक्शन, ठीक है, डिस्प्लेसमेंट की हुंदा जी विद द डायरेक्शन। तब स्पीड ते वेलोसिटी विच सिर्फ और सिर्फ डायरेक्शन दा फर्क हुंदा है कि वेलोसिटी इन डायरेक्शन चलदी है, किसी एक पर्टिकुलर डायरेक्शन दे विच चलदी है वेलोसिटी, क्लियर और नॉट, फटाफट दसो। फटाफट दसो क्लियर है कि नहीं। स्पीड ते वेलोसिटी दा फर्क समझा रही सी, स्पीड हुंदा डिस्टेंस बटा टाइम, वेलोसिटी हुंदा डिस्प्लेसमेंट बटा टाइम। डिस्टेंस ते डिस्प्लेसमेंट च सिर्फ इक्को ही फर्क है कि डिस्प्लेसमेंट की हुंदी है डिस्टेंस विद डायरेक्शन, की हुंदी है डिस्टेंस विद डायरेक्शन। हुण किसी नूं इहदे च डाउट होवे फिर भी दस दो, ठीक है, इहदे च किसी नूं डाउट होवे दस दो। चलो फिर नेक्स्ट कर दें, हुण गल कर दें ऑडियोमीटर। ऑडियोमीटर कहने मेजर्स इंटेंसिटी ऑफ साउंड दैट इज इट मेजर हाउ वेल अ पर्सन हियर्स। मतलब ऑडियोमीटर दा मतलब की है कि इस साउंड दी इंटेंसिटी नू मेजर करता है, या फिर ये कह सकते हैं कि किसे पर्सन नू, किसे बंदे नू किन्नी चंगी तरह सुनाई दे रहा है, वो भी की कौन मेजर कर सकता है, ऑडियोमीटर मेजर कर सकता है। ऑडियो दा मतलब आवाज की जी, आवाज, ठीक है, साउंड, साउंड दी इंटेंसिटी नू मेजर करन वाला इंस्ट्रूमेंट की हुंदा है जी, ऑडियोमीटर। हुन सारे इंस्ट्रूमेंट दी ना फोटो लेके आई है कि केड़ा इंस्ट्रूमेंट किस तरीके नाल दिखदा है, ठीक है, केड़ा इंस्ट्रूमेंट किस तरीके नाल दिखदा है, तो उस दी नाल फोटो तुहाडे सामने लेके आई गई है, क्लियर भाई, तुसी दस दे नहीं पए की गल, तुहानू समझ नहीं आ रहा, किसी नू कोई परेशानी वगैरह हो रही है तो दस दो मैनू, किसी नू कितों ना समझ आ रहा होवे फिर आप कोशिश करते हैं, आप तरीका बदल के वेख लें, किसी कोई होर दिक्कत आ रही है तो। चलो फिर नेक्स्ट की है, एक्सेलरोमीटर, ठीक है, एक्सेलरोमीटर ये की है, एक डिवाइस है जो कि एक्सेलरेशन फोर्सेस नू मेजर करता है, ठीक है, एक्सेलरेशन फोर्सेस नू मेजर करता है। एक्सेलरेशन की होती है, ठीक है, हुन अद्धे बच्चे नू एक्सेलरेशन का मतलब नहीं पता होता, ठीक है, एक्सेलरेशन,
ए दा पहला मैं तुम डेफिनेशन दस देनी है, ए हुंदी है जी रेट ऑफ चेंज ऑफ वेलोसिटी, ठीक है, पर यूनिट टाइम। मतलब केड़े रेट के ऊपर वेलोसिटी चेंज हो रही है उसको कहने आप एक्सेलरेशन। लाइक आप व्हीकल चला रहे होने, ए दी एग्जांपल सब तो वधिया है कि आप व्हीकल चला रहे होने, है ना, व्हीकल चलाए। मान लो मैं व्हीकल चला रही है, मेरी स्पीड है पहला 5, मैं स्पीड तेज कीती 10 हो गई, मतलब 1 सेकंड से 10 कर ली, फिर मैं 10 तो 15 कर ली, फिर 15 तो 20 कर ली, मतलब 1-1 सेकंड का फर्क पड़ जाता है। मतलब हुन की कर रहे हैं, वेलोसिटी नु चेंज कर रहे हैं, 5 तो 10, 10 तो 15, 15 तो 20, ठीक है, केड़े, ठीक है, किन्ने टाइम दे विच, 1-1 सेकंड दे विच। तो ये कहना चाह रही है रेट ऑफ चेंज ऑफ वेलोसिटी, ठीक है, ठीक है, रेट ऑफ चेंज ऑफ वेलोसिटी नु अपन की कहने हैं जी, एक्सेलरेशन कहने हैं। ऐसे नु कहने कि मैं, ठीक है, बाइक एक्सेलरेट कर रहे हैं, स्पीड बढ़ा रहे हैं, वो नहीं होता एक्चुअली, वो एक्सेलरेशन कहते हैं। इसी तरह डेक्सेलरेशन भी होती है, डेक्सेलरेशन या फिर डी एक्सेलरेशन भी कह दिता जाता है, जब आप स्पीड घटाने लग जाने, 20 तो 15 करती, 15 तो 10 करती, 10 तो 5 कर दी, है ना, 1-1 सैकेंड दे विच, तो जो स्पीड घटाने लग जाने सेम रेट के उपर, तो उसको डी एक्सेलरेशन कहा जाता है, ठीक है, डी एक्सेलरेशन या फिर रिटार्डेशन कहा जाता है। की कहा जाता है? रिटार्डेशन, जदों एक्सेलरेशन घटनी शुरू हो जाती है, जदों एक्सेलरेशन की हो जाती है, घटनी शुरू हो जाती है। क्लियर और नॉट, फटाफट दस दो। नाल नाल मैं तुम्हें साइंस दे टर्म्स भी क्लियर कर दी चल रही है, ताकि तुम्हें दिक्कत ना आवे, ठीक है, ताकि तुम्हें सारे नु दिक्कत कोई भी ना आवे, ठीक है। चलो फिर नेक्स्ट कर दें, अगला की है बैरोमीटर। बैरोमीटर की है एटमोसफेरिक प्रेशर नु मेजर करता है, की करता है जी बैरोमीटर एटमोसफेरिक प्रेशर। हुन जेड़ा एटमोसफेयर है ना अपना, ठीक है, ये भी प्रेशर क्रिएट करता है, ठीक है, उस प्रेशर नु चेक करने वास्ते, मेजर करने वास्ते बैरोमीटर यूज होता है, ठीक है। तुम्हें पता हो बार, बार की होंगी प्रेशर की एक यूनिट होंगी है, बार की होंगी प्रेशर की एक यूनिट होंगी है। इसे तो अपन अंदाजा भी लगा सकते हैं कि बैरोमीटर कुछ प्रेशर के नाल रिलेटेड होएगा, बैरोमीटर प्रेशर के नाल रिलेटेड होएगा। क्लियर, सिंपल जा सी ये था। चलो फिर नेक्स्ट कर दे, बैरोमीटर हो गया था। फिर कहते बाइनोक्यूलर, ठीक है, इदा दी फिल्मा फुल्मा च देखिया होनी आ, ते की करता है यूज टू व्यू सी डिस्टेंट ऑब्जेक्ट्स, मतलब दूर दिया, बहुत ही दूर दिया चीजा नू वेखन वास्ते आपां बाइनोक्यूलर्स यूज करते हैं। तो ये इस तरह के कुछ दिखते हैं बाइनोक्यूलर्स, तो ये तो तुम्हें पता भी होगा, तुम वैसे ही बड़े सियाने हो गए, है ना, बाइनोक्यूलर्स, ठीक है। चलो फिर नेक्स्ट कर दें, इन्ना सारे, ठीक है, पीडीएफ मैं तुम्हें टेलीग्राम चैनल पर प्रोवाइड कर दूंगी, ठीक है, उतों नोट कर लियो जे इतने हूँ ज्यादा नोट नहीं किया जा रहा, ठीक है। चलो फिर नेक्स्ट गल आती जी कार्डियोग्राम, ये इंपॉर्टेंट है कार्डियोग्राम। कहते जी यूज टू ट्रेस द मूवमेंट्स ऑफ द हार्ट रिकॉर्डेड ऑन द कार्डियोग्राफ, ठीक है, तुसी ईसीजी सुनी होनी, ठीक है, ईसीजी। हुन ईसीजी की होंगे जी, ठीक है, आही होंगे कार्डियोग्राम ही होंगे, सीजी का मतलब की होंगे इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम। ईसीजी कई ने करवाई भी होनी, ए होंगे ईसीजी करते की है कि जो अपनी हार्ट है ना, ठीक है, हार्ट दिया मूवमेंट्स नू, ठीक है, रिकॉर्ड करना, की कहते रिकॉर्ड ट्रेस करना कि वह किस तरह के मूवमेंट्स कर रहे हैं, तो उसनू एक कार्डियोग्राफ दे विच एदा एदा कुछ एदा एदा करके वेव्स बन जाती है ना, इनू आ जो है ना कार्डियोग्राफ कहते हैं। कार्डियोग्राफ दे विच ट्रेस किया जाता है, कि किया जाता है कार्डियोग्राफ दे विच ट्रेस किया जाता है, तो इंस्ट्रूमेंट की है कार्डियोग्राम, कार्डियो। हुण एक गल याद रखियो, कार्डियो एक कार्डियो रिलेटेड ही अपने हार्ट नाल हुंदा, इसका मतलब ही हार्ट, तो मतलब तुम अंदाजा लगा सकते हो कि कार्डियोग्राम की होएगा अपनिया हार्ट दिया मूवमेंट्स नू मेजर करन वास्ते, ट्रेस करन वास्ते, रिकॉर्ड करन वास्ते यूज होंदा, ठीक है, मूवमेंट्स नू
ट्रेस करने वास्ते यूज होंगे। ओके जी चलो नेक्स्ट। फिर सिनेमेटोग्राफ की होंगे, सिनेमेटोग्राफ कहते एक एहो जा इंस्ट्रूमेंट है जो कि करता है यूज फॉर प्रोजेक्टिंग पिक्चर्स ऑन द स्क्रीन एंड टू एनलार्ज इमेज ऑफ द फोटोग्राफ। कहते पुराने जमाने में सिनेमेटोग्राफ यूज होंदा सीगा जिदे विच की करते सी स्क्रीन के उपर पिक्चर्स प्रोजेक्ट लाइक प्रोजेक्टर की तरह होंदा समझ लो, ठीक है, कि किसी फोटोग्राफ की लार्ज इमेज शो करना लाइक प्रोजेक्टर होंदा ना अपना। प्रोजेक्टर की करता है वो वड्डी सारी स्क्रीन के उपर शो करता है, उसी तरह सिनेमेटोग्राफ होंदा सी जो कि ठीक है पिक्चर्स नू प्रोजेक्ट करता सी, शो करता सी वड्डियां, ठीक है वड्डियां शो करता सी, ठीक है। क्लियर है तो दस दो फिर आप अगला करेंगे। चलो फिर नेक्स्ट। फिर आंदे जी क्रेस्कोग्राफ, दिस इज मोस्ट इंपॉर्टेंट क्योंकि ये बारे किसी को पता नहीं होता, ठीक है। कहते क्रेस्कोग्राफ की होंगे, कहते यूज टू रिकॉर्ड द मूवमेंट ऑफ द टिप ऑफ द प्लांट। कहते हम कोई प्लांट है ना ग्रो कर रहा है ना, अगर प्लांट कोई ग्रो कर रहा है हूँ उसकी ग्रोथ मेजर करने वास्ते जी क्रेस्कोग्राफ यूज किया जाता है। हुन क्वेश्चन साइंस का यह भी बन सकता है कि इस क्रेस्कोग्राफ नू इनवेंट किने किता, इनवेंट लभ्या किने, तो जी इस नू जगदीश चंद्र बोस, ठीक है एक साइंटिस्ट थी जगदीश चंद्र बोस, उसने इस नू ठीक है इनवेंट किता। ओके 20th सेंचुरी दे विच ते की करदा है अपनी प्लांट्स दी मेजरमेंट यानी कि ग्रोथ नू, ठीक है ग्रोथ नू मेजर करन दे विच कम आउंदा है कि प्लांट किस किन्नी तेजी नाल वध रहा है या फिर नहीं, है ना जो भी है। ओके है तो दस दो, ओके रिपोर्ट आ। चलो फिर देखो डायनमो, उन्हें डायनमो की चीज है, कहते डायनमो मकैनिकल एनर्जी नू इलेक्ट्रिक एनर्जी दे विच कन्वर्ट कर देता है, ठीक है एक डायनमो मकैनिकल एनर्जी नू इलेक्ट्रिक एनर्जी दे विच कन्वर्ट कर देता है। हुण तुसीं इहनूं कित्थे देख सकदे हो, तुहानूं कित्थे नजर आ रहा हो सकता है, तो तुसीं एग्जाम्पल देखी होनी जनरेटर, जनरेटर दे विच की हुंदा है आपां ओ घूमदा है मतलब मकैनिकल एनर्जी हुंदी है, ठीक है तो मकैनिकल एनर्जी नू किदे विच कन्वर्ट कर देता है इलेक्ट्रिकल एनर्जी विच, मतलब इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस कर देता है, फिर उस तो अपने पखे लाइटा लूटा सब कुछ जगा सकते होंगे। मकैनिकल एनर्जी घूम रहा है जनरेटर, ठीक है जिहड़ी शाफ्ट है वह घूम रही हुंदी है, तो उस मकैनिकल एनर्जी तो इलेक्ट्रिकल एनर्जी इलेक्ट्रिसिटी क्रिएट हो जाती है, उहदे विच की फिट किया हुंदा जी डायनमो हुंदा, की हुंदा जी डायनमो, डायनमो क्लियर। चलो फिर नेक्स्ट कर दें। हाँ अगर तुम एक जिम्मे कि डायनमो है ना ये होंगे जनरेटर, इस डायनमो की जगह पर जनरेटर भी पूछा जा सकता है कि जनरेटर का काम की होंगे मकैनिकल एनर्जी तो इलेक्ट्रिक एनर्जी विच कन्वर्ट करन दे विच। हुन गल पूछ लीती जावे कि इलेक्ट्रिक मोटर का की काम होंगे, इलेक्ट्रिक मोटर का काम की होंगे, तो इलेक्ट्रिक मोटर की करती है जी इलेक्ट्रिकल एनर्जी नू, इंपॉर्टेंट आ इलेक्ट्रिकल एनर्जी नू मकैनिकल एनर्जी दे विच कन्वर्ट कर देती है, ठीक है मकैनिकल एनर्जी दे विच कन्वर्ट कर देती है, जिवें कि अपना पखा, पखा की है उनू ठीक है स्विच छड्या, ठीक है पखा जिवें छड्या आपा इलेक्ट्रिसिटी मिली स्विच तो, ठीक है वायर के थ्रू पखे नूं इलेक्ट्रिसिटी मिली, तो इसने की किता मोटर ने, मोटर लगी होंदी ना मोटर ने पखे नूं घुमा दिता, घुमाण दा मतलब मकैनिकल एनर्जी प्रोड्यूस हुई, केड़ी एनर्जी प्रोड्यूस हुई मकैनिकल एनर्जी प्रोड्यूस हुई, क्लीयर कि डायनमो
मतलब यानी कि जनरेटर लिख सकते हैं, जनरेटर का काम मैकेनिकल टू इलेक्ट्रिकल, इसी तरह इलेक्ट्रिक मोटर जो कि इलेक्ट्रिकल टू मैकेनिकल। क्लियर? फटाफट फटाफट दस दो सारे जने, इज इट क्लियर और नॉट? अगर सब नू सब कुछ समझ आ रहे थे, एक बार डन जरूर लिख दो, ठीक है? एक बार डन जरूर तो जरूर लिख दो। नहीं आ रहे फिर भी दस दो मैडम, ये कुछ नहीं पल्ले पई आंदा, ठीक है? साढ़े नाल तो काम हो रहा सिर उत्तों लंघन फलाई करके, उच्चिया ने गल साइंस दियां, है ना, ये काम हो रहा है, ये भी दस दो, नहीं तो फिर अगे चलते, है ना। चलो फिर नेक्स्ट कर दे। नेक्स्ट देखो जी, फैदोमीटर। द फैदोमीटर का काम की है? यूज टू मेजर द डेप्थ ऑफ द ओशियन, मतलब किसी समंदर दी डूंगाई नू मापन वास्ते फैदोमीटर का यूज किया जाता है, ठीक है? किदा यूज होता है जी? फैदोमीटर का यूज किया जाता है, ये इंस्ट्रूमेंट कुछ इदा का दिता गा, ठीक है? चलो ये सिंपल जैसी है जी, कुछ ज्यादा याद करने की लोड़ नहीं हैगी, पता है। गैल्वेनोमीटर तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, डिटेक्शन ऑफ द करंट। तुसी कहोगे मैम करंट बारे तो सब तो पहला भी पढ़िया सी, ओ की पढ़िया सी जी? एमीटर। एमीटर ए दसदा है कि आ कोई तार है ते इस तार विच किन्ना करंट वगी जांदा है। बट गैल्वेनोमीटर की दसदा है? डिटेक्शन ऑफ करंट। डिटेक्शन ऑफ करंट का मतलब ये उस दसदा है कि की इस तार दे विच करंट है या नहीं है, ठीक है? एक ही दसदा है कि की इस तार विच करंट है या फिर नहीं है। गैल्वेनोमीटर का काम है डिटेक्शन, मतलब दसना सिर्फ। एक्चुअली की होंगी है, एक गैल्वेनोमीटर होंगे, आप इन अटैच कर देने हैं तो इस तरह की एक सुई खड़ी होंगी जीरो के उपर, एक साइड पॉजिटिव एक साइड नैगेटिव। अगर करंट होया तो इदा हिलन लग जाती है, ये सुई इदा हिलन लग जाती है। जे करंट नहीं है तो अपनी जगह पर खड़ी है, तो मतलब ये सिर्फ और सिर्फ ये दसदा है कि हाँ जी भी ठीक है वीर जी भैन जी, ये करंट हैगा, ठीक है ये करंट हैगा। तो एमीटर का काम की होंगे? एमीटर दसदा है जी कि ये इन्ना करंट है, 10 एम्पेयर करंट है, 15 एम्पेयर करंट है, 12 एम्पेयर करंट है, कुछ भी, ठीक है? चलो हुण तुसी सोच सकते हो कि ए की लिखिया? ए बच्चे ए सिंबल है, इनू की किया जाता है? माइक्रो एम्पेयर। की जाता है? माइक्रो एम्पेयर। ए की होंगे 10^-6 होंगी है, तो जेड़ा मैं मिली लिखा सी ना मिली एम्पेयर, वो 10^-3 एम्पेयर होंगे, ठीक है? 10^-3। क्लियर? क्लियर है कि नहीं? गुड इवनिंग, गुड इवनिंग भाई, तुसी इन्नी लेट कानू जुड़ रहे हो, की गल हो गई? तुहानू दस्सिया सी ना 7 बजे क्लास आ, हुण तुसी लेट लेट जुड़ी जाने हो। चलो जी नेक्स्ट, गैल्वेनोमीटर दस दिता, हुण गल आंदी जी क्रायोमीटर। तो क्रायोमीटर का काम की है? मेजरमेंट ऑफ लो टेंपरेचर। हुण तुसी कहोगे मैम टेंपरेचर मेजर करने वास्ते थर्मामीटर होंदा है, है ना? हुण तुसी कहोगे कि मैडम जी टेंपरेचर मेजर करन वास्ते दा थर्मोमीटर हुंदा है, हुण इह क्रायोमीटर दा की रौला? ता क्रायोमीटर लो टेंपरेचर नूं, ठीक है, हुण जदों टेंपरेचर माइनस दे विच काफी माइनस विच पहुंच जांदा है तां थर्मामीटर उहनूं मेजर नहीं कर पाउंदा, ठीक है? थर्मामीटर दा काम उह नहीं हुंदा। ता लो टेंपरेचर्स नूं मेजर करन वास्ते एक होर इंस्ट्रूमेंट हुंदा है जिहदा नाम हुंदा जी क्रायोमीटर। क्रायोमीटर। क्लियर और नॉट? चलो फिर नेक्स्ट करते हैं। देखो फिर आंदा जी हाइड्रोमीटर। हाइड्रोमीटर का कई काम होता है। हाइड्रो का मतलब होता है वाटर, लिक्विड। कहते मेजर द रिलेटिव डेंसिटी ऑफ द लिक्विड्स, ठीक है? कहते कि रिलेटिव का मतलब क्यों है कि मतलब कंपैरिजन करना कि इस मान लो ए चीज है ना, ए चीज है कोई, है ना, ए लिक्विड है, एक आ लिक्विड है,
इस दे साव नाल एस दी डेंसिटी किन्नी है, एस चीज का मतलब हुंदा है जी रैलेटिव। हुन डेंसिटी की हुंदा है जी, डेंसिटी तुसे एक तरह नाल संगना बन कह सकते, ठीक है, संगना बन कह सकते, लिक्विड दे केस विच गाढ़ा बन कह सकते, है ना, इन चीज आपां कह सकते हैं। ते रैलेटिव डेंसिटी का मतलब यह कह दिता कि इस लिक्विड दे साव नाल इस लिक्विड की डेंसिटी किन्नी है, उसनू हाइड्रोमीटर किया जाता है। उसनू की किया जाता है जी, हाइड्रोमीटर किया जाता है। क्लियर? ते आप आज जिन्ने भी करांगे मोस्ट इंपॉर्टेंट ही करांगे, इस तो बार कोई साइंटिफिक इंस्ट्रूमेंट नहीं आता, लिख के लग बस जिन्ने इंस्ट्रूमेंट्स आज लखाते सारे इंस्ट्रूमेंट नू रट्टा चाड़ लो, भावे रट्टा ही चाड़ लो, समझ आ गया बहुत वधिया गल है, नहीं तो फिर कॉपी विच सबने नोट करने हैं, ठीक है। चलो कहंदे जी हाइग्रोमीटर, हुण तुसीं कहो एक हाइड्रो सी एक हाइग्रो सी, हुण हाइड्रो दा मतलब की है पानी, हाइग्रो हाइग्रो दे विच डी कढ़ता मतलब पानी कढ़ता, समझ गए ना, पानी कढ़ता। ते कहंदे जी हाइग्रोमीटर हुंदा है कि अपने हवा दे विच किन्ना मॉइस्चर है या फिर किन्नी ह्यूमिडिटी है, ठीक है, ह्यूमिडिटी इन द सेंस नमी, मॉइस्चर इन द सेंस नमी, कि अपनी हवा दे विच किन्नी नमी है। नमी दा मतलब की हुंदा है, नमी दा मतलब ये हुंदा है कि अपनी हवा दे विच एयर दे विच किन्ना लिक्विड कंटेंट है, किन्ना वाटर कंटेंट है, उस नू मॉइस्चर कह दिता जांदा है या फिर ह्यूमिडिटी कह दिती जांदी है। ते ह्यूमिडिटी नू मेजर करन वास्ते केड़ा इंस्ट्रूमेंट यूज हुंदा है जी, हाइग्रोमीटर, हाइग्रोमीटर। क्लियर और नॉट? हुन नमी कदों ज्यादा हुंदी है, बरसाती मौसम दे विच, क्योंकि पानी पै के हटिया, मीह पै के हटिया, हुन मीह नॉर्मली सारा थले पै गया है ना, जमीन ते पै गया, हुन हवा दे विच कुछ पानी दे, ठीक है, ड्रॉपलेट्स, कुछ वाटर ड्रॉपलेट्स पानी दे विच हवा दे विच ही रह जांदे ने, ओह की कर देंदे ने नमी पैदा कर देंदे ने, उसे नमी नू देखन वास्ते हाइग्रोमीटर दा इस्तेमाल किया जांदा सी, ठीक है। चलो जी, चलो अगली गल है जी मैनोमीटर। तो की कहंदे जी मैनोमीटर नू कादे वास्ते यूज हुंदा है? मेजर एटमोस्फेरिक प्रेशर। हुण तुसी कहोगे मैडम जी, मैडम जी तुसी तो पहले बैरोमीटर भी दस्या सी, हुण मैनोमीटर भी आ गया। तो बच्चे मैनोमीटर नू भी ऐसे काम लई यूज हुंदा, बैरोमीटर नू भी ऐसे काम लई यूज किया जा सकता सी, ठीक है। क्लियर है? कहंदे क्लियर नहीं हो रहा शिवानी जी, तुसी केड़ा पूछ रहे हो? सॉरी मैं ध्यान नहीं दे पाई कमेंट दे विच, तुसी मैं दस दो केड़े वाला पूछ रहे हो, तुसी मैं रिपीट कर दूंगी। मैम साइंस दी थ्योरी डेली करवाऊंगी जी, बच्चे डेली तो नहीं बट मेरी कोशिश रहेगी जी, मैं लाइक कल भी करा दूंगी, जिन्ना जिन्ना मेरे टाइम मिलता रहे उन्ना उन्ना मैं करवाऊंगी, लाइक कल भी सेम टाइम के उपर मैं सैशन लाऊंगी साइंस का, इदा ही जिमें ये मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, उस तरह मेरा मनना है या तो फिर मैं इनवेंशन करवा दूंगी, है ना, लाइक इनवेंशन भी तो आती है ना कि टैलीविजन की खोज किने की, है ना, एटम की खोज किने की, सवाल कुछ भी बन सकता है, या तो मैं ये करवा देना या फिर मैं करवा देना जी विटामिन, किहड़े चीज विच किहड़ा विटामिन है, किहड़े च किहड़ा मिनरल है, किहदी कमी नाल की हो सकता है, मतलब जिदा तुसी कमेंट सैक्शन विच दसोंगे मैं उस तरीके दे नाल मैं करवा दूंगी। मैम तुसी पहला, हाँ जी करमजीत जी, हुण अपना ये चैनल आ, ठीक है, इस दे उपर तुसी फॉलो करो। चलो जी अगे चलते हैं। ओडोमीटर कहंदे ए, ओडोमीटर की कहते डिस्टेंस ट्रैवल, कि किन्नी दूरी अपा किन्नी दूरी कवर कर चुके हाँ वो दसदा है। हुण ओडोमीटर कित्थे लग्या होंदा है बई? ओडोमीटर तुसी देखदे होंगे अपने जिहड़े व्हीकल्स होंदे, स्कूटर स्कूटी बाइक, ठीक है, ओहदे विच इस तरह का कुछ मीटर लग्या होंदा है ना, लग्या होंदा है ना, सॉरी यार गलती नाल बोल रही हूँ, ये तो स्पीडोमीटर होंदा है, लो आ सी जी आ मीटर लग्या होंदा है, आ तुम नजर आ रहा होंदा है, उन्हें ओडोमीटर दी रीडिंग हुंदी है जी, ए ओडोमीटर दी रीडिंग हुंदी है। ओडोमीटर कित्थे लग्या होंदा है? एक व्हीकल दे टायर दे विच, व्हील दे विच लग्या होंदा है, जिवें एक
मतलब एक चक्कर उन्हें कटिया, उन्हें पता लग गया कि मैं इन्नी दूरी कवर कर ली, इन्ने मीटर कवर कर लिया, ठीक है। तो इस करके याद रखना है कि ओडोमीटर अपनी व्हीकल्स दे विच लग्या होंदे, व्हीकल्स दे व्हील दे विच, टायर दे विच लग्या होंदा है, जो कि अपन ये दस दिंदा है कि किन्नी दूरी कवर कर ली। तुसी इत्थों पहचान नहीं लैंदे कि तीन हो गया, चार हो गया, पांच हो गया, छे हो गया, मतलब 500 मीटर हो गया, 600 मीटर हो गया, मतलब इदा किलोमीटर वाइज, किलोमीटर वाइज ये तुहानू दसदा जांदा है, ये तुहानू दसदा जांदा है। क्लियर? चलो फिर अगे चलते हैं। हुण आंदा जी ओम मीटर, की आंदा जी ओम मीटर, ए की करदा जी इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस दसदा। इस तरह का कुछ ऑब्जेक्ट होंदा है। हुण तुसी कहोगे रेजिस्टेंस का की मतलब है मैडम? रेजिस्टेंस का मतलब होंदा जी रुकावट, रुकावट, रेजिस्टेंस वर्ड का मतलब ही है रुकावट। हुण रेजिस्टेंस का आप होर की देख सकते, मान लो ये तार है ना, वायर है, ये करंट फ्लो हो रहा है, ठीक है, ये इदा इदा करंट फ्लो हो रहा है, करंट वगी जाता है, ठीक है। हुण रेजिस्टेंस की करता है, करंट नू फ्लो होने दे विच रुकावट पैदा करता है। मैं एक तार चक्का, तार कितरों चक्का, होपफुली तुहानू ये तार दिख रही होनी, आ तार दिख रही होनी है ना तुहानू, हुण ये तार है, इहदे विच मान लो करंट फ्लो हो रहा है, ठीक है। हुण रेजिस्टेंस किवें, मान लो मैं इहनू फोल्ड करता, कुछ मान लो मैं इस तरह का फोल्ड करता, तो यह फोल्ड किया तो एक तरह नाल यह की हो गया, हुण यह की किया, इहने करंट दे फ्लो दे विच रुकावट पैदा कर दित्ती, करंट दे विच फ्लो, करंट दे फ्लो दे विच रुकावट पैदा कर दित्ती। लाइक जिवें सड़कां दे उपर हंप लगे हुंदे आ, कि बड़ी तेजी नाल तुसी आपदा बुलट भजाया होया सी, बट हंप आया तो तुहानू स्लो करना पै गया, तो हंप की है, एक तरह नाल रुकावट है। उस तरह आ करंट आ रहा है, रेजिस्टेंस आई तो इसने एक रुकावट पैदा कर दिती, तो यह किन्नी रेजिस्टेंस होएगी किसी भी तार दे विच, किसी भी ऑब्जेक्ट दे विच, उस, ठीक है, उस नूं मेजरमेंट कौन करता है जी? ओम मीटर। कौन करता है जी? ओम मीटर। हुण ओम मीटर क्यों पिया है इहदा नाम? ओम मीटर इहदा क्यों पिया है नाम? क्योंकि रेजिस्टेंस दी यूनिट ओम हुंदी है, इहदा सिंबल इस तरह हुंदा है ओम। हुण ओम की सी? एक साइंटिस्ट दा नाम सी जिसने रेजिस्टेंस दी खोज कीती सी, जिसने रेजिस्टेंस दी खोज कीती सी। क्लियर है? फटाफट दसो। क्लियर है? तो आप एक ओम्स लॉ भी पढ़ लेने, एक ओम्स लॉ होंदा है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। ओम्स लॉ की कहता है? वी इज इक्वल टू आई आर, ते रेजिस्टेंस किदे बराबर होएगी? वोल्टेज बटा करंट। रेजिस्टेंस किदे बराबर होएगी? हमेशा वोल्टेज बटा करंट। वोल्टेज नू मेजर करन वास्ते केड़ा इंस्ट्रूमेंट यूज होंदा है? वोल्ट मीटर, ठीक है। की होंदा जी? वोल्ट मीटर। करंट नू मेजर करन वास्ते की होंदा जी? एम मीटर। रेजिस्टेंस नू करन वास्ते जी? ओम मीटर। वोल्टेज दी यूनिट की होंदी है? वोल्ट्स। करंट दी यूनिट की होंदी है जी? एम्पियर। ते रेजिस्टेंस दी यूनिट की होंदी है जी? ओम। होपफुली सब कुछ समझ आ गया होना। हुण मैं इस तो बाद किसे क्वेश्चन नू की खिलारां दसो। चलो फिर नेक्स्ट करिए। आ देखो जी सिस्मोग्राफ। सिस्मोग्राफ की हुंदी है जी? यूज फॉर रिकॉर्डिंग द इंटेंसिटी एंड द ओरिजिन ऑफ अर्थक्वेक शॉक। की मान लो भूचाल आया, हुण भूचाल किन्नी इंटेंसिटी दा सी, किन्नी तीव्रता, इंटेंसिटी नू आई थिंक हिंदी च तो तीव्रता ही कहंदे, बट पंजाबी च पता नहीं मैनू की कहंदे है,
ਠੀਕ ਹੈ ਕਿ ਭੂਚਾਲ ਦੀ ਕਿੰਨੀ ਇੰਟੈਂਸਿਟੀ ਦਾ ਆਇਆ, ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਆਪਾਂ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ 7 ਠੀਕ ਹੈ, ਯੂਨਿਟ ਭੁੱਲ ਗਈ, ਹਾਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਠੀਕ ਹੈ ਆਪਾਂ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਨਾ ਕਿ ਇੰਨੀ ਇੰਟੈਂਸਿਟੀ ਦਾ ਭੂਚਾਲ ਆਇਆ ਸੀ, ਇੰਨੀ ਇੰਟੈਂਸਿਟੀ ਦਾ ਅਰਥਕੁਏਕ ਆਇਆ ਸੀ, ਉਹ ਕਿੱਥੋਂ ਮੈਜ਼ਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ? ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਇੱਕ ਸਿਸਮੋਗ੍ਰਾਫ ਨਾਮ ਦਾ ਇੰਸਟਰੂਮੈਂਟ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਉੱਥੋਂ ਮੈਜ਼ਰ ਕਰਦੇ ਹੈ, ਉੱਥੋਂ ਮੈਜ਼ਰ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਕਲੀਅਰ ਹੈ? ਤੇ ਇੱਕ ਸਿਸਮੋਗ੍ਰਾਫ ਇਹ ਵੀ ਦੱਸ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਦੱਸ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਅਰਥਕੁਏਕਸ ਨੇ, ਠੀਕ ਹੈ, ਅਰਥਕੁਏਕਸ ਨੇ ਉਹਦਾ ਓਰੀਜਿਨ ਕਿੱਥੋਂ ਹੋਇਆ, ਸ਼ੁਰੂਆਤੀ ਕਿੱਥੋਂ ਹੋਇਆ। ਤੇ ਅਰਥਕੁਏਕ ਇੱਕ ਗੱਲ ਹੋਰ ਯਾਦ ਰੱਖ ਲਓ, ਟੈਕਟੋਨਿਕ ਪਲੇਟਸ ਦੇ ਟਕਰਾਣ ਨਾਲ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਤੇ ਅਰਥਕੁਏਕਸ ਦੀ ਸਟੱਡੀ ਨੂੰ ਕੀ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ? ਸਿਸਮੋਲੋਜੀ। ਕੀ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ? ਸਿਸਮੋਲੋਜੀ ਵੀ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਕਲੀਅਰ ਹੈ? ਕਹਿੰਦੇ ਮੈਗਨੀਟਿਊਡ, ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ, ਮੈਗਨੀਟਿਊਡ ਦਾ ਮਤਲਬ ਵੈਲਿਊ, ਉਹ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਕਿੰਨੇ ਇੰਟੈਂਸਿਟੀ ਦਾ ਅਰਥਕੁਏਕ ਆਇਆ ਸੀ, ਠੀਕ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ, ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਇੱਕ ਰਿਚਰ ਸਕੇਲ ਹੁੰਦਾ ਜਿਸ ਨਾਲ ਆਪਾਂ, ਠੀਕ ਹੈ, ਮੈਜ਼ਰ ਕਰ ਪਾਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਠੀਕ ਹੈ। ਇੱਕ ਰਿਚਰ ਸਕੇਲ ਵੀ ਹੁੰਦਾ, ਠੀਕ ਹੈ, ਰਿਚਰ ਸਕੇਲ ਯਾਦ ਰੱਖਿਓ। ਸਿਸਮੋਗ੍ਰਾਫ ਦਾ ਕੰਮ ਕੀ ਹੈ? ਰਿਕਾਰਡਿੰਗ ਕਰਨਾ, ਮਤਲਬ ਨੋਟ ਕਰਨਾ ਕਿ ਕਿੰਨਾ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ, ਇੰਟੈਂਸਿਟੀ ਕਿੰਨੀ ਹੈ। ਤੇ ਰਿਚਰ ਸਕੇਲ, ਠੀਕ ਹੈ, ਮੈਜ਼ਰ ਕਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਆਉਂਦਾ, ਰਿਚਰ ਸਕੇਲ ਮੈਜ਼ਰ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ, ਸਿਸਮੋਗ੍ਰਾਫ ਰਿਕਾਰਡ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਕਲੀਅਰ। ਚਲੋ ਹੁਣ ਆਉਂਦਾ ਸਪੀਡੋਮੀਟਰ। ਸਪੀਡੋਮੀਟਰ ਦੱਸਿਆ ਜੀ, ਸਪੀਡ ਮੈਜ਼ਰ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਡੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਮੀਟਰ ਲੱਗਿਆ ਹੁੰਦਾ, 20, 40, 60, 80, 100। ਕਹਿੰਦੇ ਅੱਜ ਤਾਂ ਬਈ 80 ਤੇ ਭਜਾਈ ਗੱਡੀ, ਅੱਜ ਤਾਂ ਬਈ 120 ਤੇ ਗੱਡੀ ਭਜਾਈ। ਉਹ ਕੀ ਹੈ? ਉਹ ਸਪੀਡਸ ਹੁੰਦੀਆਂ ਜੀ ਕਿ ਇੰਨੀ ਸਪੀਡ ਦੇ ਉੱਪਰ, ਠੀਕ ਹੈ, ਵਹੀਕਲ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਮਤਲਬ ਕਿੰਨਾ ਡਿਸਟੈਂਸ ਕਿੰਨੇ ਟਾਈਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਵਰ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਤੇ ਓਡੋਮੀਟਰ ਕੀ ਦੱਸਦਾ ਹੈ ਕਿ ਕਿੰਨਾ ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਆਪਾਂ ਕਵਰ ਕਰ ਲਿਆ, ਕਿੰਨਾ ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਕਵਰ ਕਰ ਲਿਆ। ਸਪੀਡੋਮੀਟਰ ਤਾਂ ਕੁਛ ਵੀ ਹੈ ਨਹੀਂ। ਫਿਰ ਹੁੰਦਾ ਜੀ ਸਪਿਗਮੋਮੈਨੋਮੀਟਰ। ਸਪਿਗਮੋਮੈਨੋਮੀਟਰ ਜਿਹੜੇ ਡਾਕਟਰ ਚੱਕੀ ਫਿਰਦੇ ਹੁੰਦੇ, ਤਾਂ ਬਲੱਡ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਵਾਲੀ ਮਸ਼ੀਨ ਨੂੰ ਕੀ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ? ਸਪਿਗਮੋਮੈਨੋਮੀਟਰ। ਅੱਧਿਆਂ ਤੋਂ ਨਾਮ ਹੀ ਨਹੀਂ ਲੈਣਾ ਆਉਂਦਾ ਹੋਣਾ, ਹੈ ਨਾ, ਅੱਧਿਆਂ ਤੋਂ ਨਾਮ ਹੀ ਨਹੀਂ ਲਿੱਤਾ ਗਿਆ ਹੋਣਾ, ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆਪਾਂ ਇਹਨੂੰ? ਸਪਿਗਮੋਮੈਨੋਮੀਟਰ। ਸਪਿਗਮੋਮੈਨੋਮੀਟਰ ਜੋ ਕਿ ਆਪਣੇ ਬਲੱਡ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਨੂੰ ਮੈਜ਼ਰ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਇੱਥੋਂ ਪੱਟੀਆਂ ਜੀ ਬੰਨ ਦਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ, ਹੈ ਨਾ, ਫਿਰ ਬਾਅਦ 'ਚ ਇੱਦਾਂ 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 ਇੱਦਾਂ, ਠੀਕ ਹੈ, ਉਹ ਹਵਾ ਜੀ ਮਾਰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹੈ, ਹਵਾ ਭਰਦੀ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਉਸ ਬਲੱਡ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਚੈੱਕ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਪਰ ਮੈਨੂੰ ਅੱਜ ਤੱਕ ਬਲੱਡ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਮੈਂ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਕਿ ਕੀ ਕਿੱਥੋਂ ਹਵਾ ਭਰਦੇ, ਕਿੱਥੋਂ ਉਹਦਾ ਡਿੱਗ ਜਾਂਦਾ ਪਾਰਾ, ਮੈਨੂੰ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਇਆ। ਕਈ ਵਾਰ ਮੇਰਾ ਵੀ ਮਨ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਵੀ ਸਿੱਖਾਂ ਕਿ ਕਰਦੇ ਕੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਕਿ ਮੈਂ ਦੇਖਦੇ ਸਾਰ ਪਤਾ ਲਗਾ ਲਾਂ ਕਿ ਕਿੰਨਾ ਹੈ ਬਲੱਡ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ। ਚਲੋ ਨੈਕਸਟ। ਫਿਰ ਹੁੰਦਾ ਜੀ ਟਰਾਂਸਫਾਰਮਰ। ਤਾਂ ਟਰਾਂਸਫਾਰਮਰ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜੀ? ਤੇ ਟਰਾਂਸਫਾਰਮਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜੋ ਕਿ ਹਾਈ ਵੋਲਟੇਜ ਨੂੰ ਲੋ ਵੋਲਟੇਜ 'ਚ ਕਨਵਰਟ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਹੈ, ਤੇ ਲੋ ਵੋਲਟੇਜ ਨੂੰ ਹਾਈ ਵੋਲਟੇਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਨਵਰਟ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਹੈ। ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਦੋ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਟਰਾਂਸਫਾਰਮਰ ਹੁੰਦੇ ਹੈ, ਸਟੈਪ ਅਪ ਟਰਾਂਸਫਾਰਮਰ ਤੇ ਸਟੈਪ ਡਾਊਨ ਟਰਾਂਸਫਾਰਮਰ। ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਹੋਣਾ ਆਪਣੇ, ਠੀਕ ਹੈ, ਮੋੜ ਤੇ ਏਡੇ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਖੰਭਿਆਂ ਦੇ ਉੱਪਰ ਲੱਗੇ ਹੁੰਦੇ ਹੈ, ਇਹਨੂੰ ਕੀ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਜੀ? ਟਰਾਂਸਫਾਰਮਰ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਇਹ ਕੀ ਕਰਦੇ? ਵੋਲਟੇਜ ਨੂੰ ਘਟਾਉਣ ਦਾ ਕੰਮ ਵੀ ਕਰਦੇ, ਕਈ ਵਧਾਉਣ ਦਾ ਕੰਮ ਵੀ ਕਰਦੇ ਹੈ। ਹੁਣ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਤੁਹਾਡੀ ਐਮ ਸੀ ਬੀ ਲੱਗੀ ਹੋਣੀ ਘਰੇ, ਹੈ ਨਾ, ਐਮ ਸੀ ਬੀ ਲੱਗੀ ਹੋਣੀ, ਉਹ 'ਚ 220 ਵੋਲਟ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ, 220 ਵੋਲਟ, ਠੀਕ ਹੈ, ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਆਪਣੇ ਘਰਾਂ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦੀ ਹੈ। ਬਟ ਆਪਾਂ ਕੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ? ਫੋਨ ਚਾਰਜ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਆਪਾਂ ਕੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ? ਫੋਨ ਚਾਰਜ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਤਾਂ ਕੀ ਤੁਹਾਡੇ ਫੋਨਾਂ ਨੂੰ 220 ਵੋਲਟ ਦੀ ਲੋੜ ਹੁੰਦੀ ਹੈ? ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ? ਨਹੀਂ, ਬਿਲਕੁਲ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ।
ਆਪਣੇ ਫੋਨਾਂ ਨੂੰ 2 ਵੋਲਟ ਦੀ ਲੋੜ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਚਾਰਜ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ। ਕਿੰਨੇ ਦੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ? 2 ਵੋਲਟ ਦੀ। ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਹੋਣਾ ਚਾਰਜਰ ਦੇ ਉੱਪਰ, ਠੀਕ ਹੈ, ਚਾਰਜਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾ ਦਿੰਦੀ, ਚਾਰਜਰ ਹੀ ਦਿਖਾ ਦਿੰਦੀ ਹਾਂ। ਤੇ ਚਾਰਜਰ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਆਹ ਚੀਜ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਨਾ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਟਰਾਂਸਫਾਰਮਰ ਲੱਗਿਆ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਕਿਹੜਾ ਟਰਾਂਸਫਾਰਮਰ? ਸਟੈਪ ਡਾਊਨ ਟਰਾਂਸਫਾਰਮਰ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ, ਚਾਰਜ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਲਾਉਣ ਨੂੰ ਤਾਂ, ਲਾਉਣ ਨੂੰ ਤਾਂ ਸਿੱਧਾ ਆਪਾਂ ਪਲੱਗ ਇਹ ਵੀ ਲਾ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਨਹੀਂ, ਪਰ ਆਪਾਂ ਕੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਇਹ ਲਾਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਠੀਕ ਹੈ, ਅਡੈਪਟਰ ਲਾਉਂਦੇ ਹਾਂ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਟਰਾਂਸਫਾਰਮਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜੋ ਕਿ ਵੋਲਟੇਜ ਨੂੰ ਘਟਾ ਕੇ 2 ਵੋਲਟ ਤੇ ਪਹੁੰਚਾਉਂਦਾ ਹੈ, ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਫੋਨ ਚਾਰਜ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਠੀਕ ਹੈ, ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਫੋਨ ਚਾਰਜ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਕਲੀਅਰ? ਦੱਸੋ, ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੀ ਹੋਣੀ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਆਪਾਂ ਡਾਇਰੈਕਟ ਨਹੀਂ ਲਗਾਉਂਦੇ, ਠੀਕ ਹੈ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਲੈਪਟਾਪ ਦੇ ਚਾਰਜਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਲੱਗਿਆ ਹੁੰਦਾ ਇੱਕ ਅਡੈਪਟਰ। ਹੋਰ ਆਪਾਂ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਵੇਖੀਏ, ਚਲੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਵੀ ਆਪਰੇਟਸ ਯਾਦ ਆ ਗਿਆ ਆਪੇ ਦੇਖ ਲਓ, ਠੀਕ ਹੈ। ਕਾਫੀ ਆਪਰੇਟਸ ਹੁੰਦੇ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਨੂੰ 19 ਵੋਲਟੇਜ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ, ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ, ਟਰਾਂਸਫਾਰਮਰ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਵੋਲਟੇਜ ਘਟਾਉਣ ਤੇ ਵਧਾਉਣ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਤਾਂ ਲਓ ਬੱਚੇ, ਤੇ ਆਪਣੇ ਜਿਹੜੇ ਸਾਇੰਟਿਫਿਕ ਇੰਸਟਰੂਮੈਂਟ ਸੀ ਇੰਨੇ ਹੀ ਸੀ। ਮੈਂ ਮੋਸਟ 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 ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਸਾਇੰਟਿਫਿਕ ਇੰਸਟਰੂਮੈਂਟ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਰਵਾ ਚੁੱਕੀ। ਦੇਖੋ 47 ਮਿੰਟਸ ਹੋ ਗਏ, ਠੀਕ ਹੈ, ਜਿੰਨੀ ਆਪਾਂ ਜਿੰਨੀ ਵੱਡੀ ਮੈਥ ਦੀ ਕਲਾਸ ਲੈਂਦੇ ਉਨੀ ਵੱਡੀ ਸਾਇੰਸ ਦੀ ਕਲਾਸ ਚਲੀ ਗਈ। ਮੈਂ ਸੋਚਿਆ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਅੱਧੇ ਘੰਟੇ 'ਚ ਨਿਬੇੜਾਂਗੇ, ਬਟ ਫਿਰ ਜਦੋਂ ਦੇਖਦੇ ਨਾ ਆਪਾਂ ਕਲਾਸ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਗੱਲਾਂ 'ਚੋਂ ਗੱਲਾਂ, ਗੱਲਾਂ 'ਚੋਂ ਗੱਲਾਂ ਨਿਕਲ ਕੇ ਆਉਂਦੀਆਂ ਰਹਿੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਨੂੰ ਐਂ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਕੋਈ ਵੀ ਚੀਜ਼ ਅਧੂਰੀ ਨਾ ਦੱਸਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ। ਮੈਨੂੰ ਐਂ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਆ ਗਈ ਤਾਂ ਉਸਨੂੰ ਪੂਰਾ ਖਿਲਾਰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇ, ਉਸ ਦੇ ਬਾਰੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਰਫੈਕਟ ਨੌਲੇਜ ਹੋ ਜਾਵੇ। ਤਾਂ ਇੱਕ ਵਾਰ ਦੱਸ ਦਿਓ, ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ ਸਭ ਨੂੰ ਸਭ ਕੁਝ ਸਮਝ ਆ ਗਿਆ? ਅਗਰ ਕੋਈ ਦਿੱਕਤ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਹੋਈ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਕਮੈਂਟ ਸੈਕਸ਼ਨ ਵਿੱਚ ਮੈਂਸ਼ਨ ਕਰ ਦਿਓ ਕਿ ਮੈਮ ਸਾਨੂੰ ਆਹ ਦਿੱਕਤ ਆਈ, ਸਮਝ ਆਇਆ ਕਿ ਨਹੀਂ, ਇੱਕ ਵਾਰ ਇਹ ਦੱਸੋ। ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਇੰਸ ਦੀ ਕਲਾਸ ਕਿੱਦਾਂ ਲੱਗੀ ਇਹ ਵੀ ਦੱਸ ਦਿਓ, ਠੀਕ ਹੈ, ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਇਹ ਵੀ ਦੱਸ ਦਿਓ ਕਿ ਕੱਲ੍ਹ ਦੀ ਕਲਾਸ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਮੇਜਰ ਟੌਪਿਕ ਕੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ, ਠੀਕ ਹੈ, ਵਿਟਾਮਿਨਸ ਕਰਾ ਦਈਏ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਜਾਂ ਫਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਇਨਵੈਂਸ਼ਨਸ ਕਰਵਾ ਦਈਏ, ਜਾਂ ਫਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਟੱਡੀਜ਼ ਕਰਵਾ ਦਈਏ, ਜੋ ਤੁਸੀਂ, ਠੀਕ ਹੈ, ਕਮੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂਸ਼ਨ ਕਰੋਗੇ ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਠੀਕ ਹੈ, ਕੱਲ੍ਹ ਦੀ ਕਲਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਰਵਾ ਦਿੱਤਾ ਜਾਏਗਾ। ਕੱਲ੍ਹ ਵੀ ਆਪਾਂ ਸੇਮ ਟਾਈਮ 'ਤੇ ਕਲਾਸ ਲਵਾਂਗੇ। ਮੈਮ ਹਾਈਡਰੋਮੀਟਰ ਰਿਪੀਟ ਕਰੋ ਬੱਚੇ, ਹਾਈਡਰੋਮੀਟਰ ਕੀ ਹੁੰਦਾ? ਦੇਖੋ, ਆਹ ਲਿਕੁਇਡ ਹੈ, ਇੱਕ ਆਹ ਲਿਕੁਇਡ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਲਿਕੁਇਡ ਦੀ ਡੈਂਸਿਟੀ ਦੂਜੇ ਲਿਕੁਇਡ ਦੇ ਅਕੋਰਡਿੰਗ ਮੈਜ਼ਰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਠੀਕ ਹੈ, ਤਾਂ ਉਸਨੂੰ ਰੈਲੇਟਿਵ ਡੈਂਸਿਟੀ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਤੇ ਰੈਲੇਟਿਵ ਡੈਂਸਿਟੀ ਆਫ ਲਿਕੁਇਡਸ ਨੂੰ ਮੈਜ਼ਰ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਹਾਈਡਰੋਮੀਟਰ ਦੀ ਵਰਤੋਂ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ, ਹਾਈਡਰੋਮੀਟਰ ਦੀ ਵਰਤੋਂ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਕਲੀਅਰ? ਤੇ ਬੱਚੇ, ਇੱਕ ਗੱਲ ਹੋਰ, ਅਗਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਲਾਸ ਵਧੀਆ ਲੱਗੀ ਨਾ, ਹੁਣ ਤੁਹਾਡਾ ਫਰਜ਼ ਬਣਦਾ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਲਾਸ ਨੂੰ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨਾ। ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਕਲਾਸ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੋਗੇ, ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੋਗੇ, ਵੱਧ ਤੋਂ ਕਮੈਂਟ ਕਰੋਗੇ, ਫਿਰ ਹੀ ਮੈਂ ਕੱਲ੍ਹ ਦੀ ਕਲਾਸ ਲੈ ਕੇ ਆਊਂਗੀ, ਨਾ ਤਾਂ ਫਿਰ ਮੈਂ ਵੀ ਟੋਰ ਨਾਲ ਬੈਠੀ ਹਾਂ। ਦੱਸੋ, ਹੁਣ ਦੇਖੋ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਇੰਨੇ ਐਫਰਟਸ ਕਰ ਸਕਦੀ ਹਾਂ, ਤਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਵੀ ਕੁਝ ਨਾ ਕੁਝ ਫਰਜ਼ ਬਣਦਾ ਹੈ, ਤੇ ਉਹ ਫਰਜ਼, ਠੀਕ ਹੈ, ਮੈਨੂੰ ਇਸ ਕਲਾਸ ਤੋਂ ਮਿਲਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਕਲਾਸ ਤੋਂ ਕਿੰਨਾ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਇਹ ਸਿਰਫ ਔਰ ਸਿਰਫ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਡਿਪੈਂਡੈਂਟ ਆ, ਠੀਕ ਆ। ਕਹਿੰਦੇ ਵਿਟਾਮਿਨਸ, ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਜੀ, ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਕੱਲ੍ਹ ਵਿਟਾਮਿਨਸ ਦੀ ਕਲਾਸ ਲੈ ਲਵਾਂਗੇ, ਕੋਈ ਚੱਕਰ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ। ਤੇ ਇਸ ਕਲਾਸ ਦੀ PDF, ਠੀਕ ਹੈ, ਥੋੜ੍ਹੀ ਦੇਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਸ ਚੈਨਲ ਦੇ ਉੱਪਰ ਮਿਲ ਜਾਏਗੀ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਵੀ ਜੁਆਇਨ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਮੈਥਸ ਬਾਏ ਮੁਸਕਾਨ ਕਸ਼ਯਪ, ਜਾ ਕੇ ਟੈਲੀਗ੍ਰਾਮ ਦੇ ਉੱਪਰ ਸਰਚ ਮਾਰਿਓ, ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ, ਠੀਕ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ PDF ਮਿਲ ਜਾਏਗੀ, ਅੱਜ ਦੀ ਮੈਥ ਦੀ ਵੀ ਤੇ ਅੱਜ ਦੀ ਸਾਇੰਸ ਦੀ ਵੀ। ਤੇ ਕੱਲ੍ਹ ਦੁਪਹਿਰੇ 12 ਵਜੇ ਮੈਥ ਦੀ ਕਲਾਸ ਲੱਗੇਗੀ, ਕੱਲ੍ਹ ਸ਼ਾਮੀ 7 ਵਜੇ ਸੇਮ ਸਾਇੰਸ ਦੀ ਕਲਾਸ ਲੱਗੇਗੀ, ਠੀਕ ਆ। ਤਾਂ ਫਿਰ ਅੱਜ ਦੇ ਲਈ ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ ਜੁੜੇ ਰਹਿਣ ਲਈ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਹੈ ਜੀ। ਫਿਰ ਮਿਲਦੇ ਹਾਂ ਆਪਾਂ ਕੱਲ੍ਹ ਦਿਨੇ 12 ਵਜੇ। ਤਾਂ ਫਿਰ ਅੱਜ ਦੇ ਲਈ ਸਾਨੂੰ ਬਾਏ ਬਾਏ, ਟੇਕ ਕੇਅਰ, ਤੇ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਗੁੱਡ ਨਾਈਟ, ਸਵੀਟ ਡ੍ਰੀਮਸ, ਤੇ ਸੌਂ ਜਾਓ।